हमारी तो यार सुबह भी भड़केंगे बहन से। आखिरी दुआ है ना, क्या करें। आखिरी दुआ तो हालांकि आगे आ रहा है, लेकिन ये पहले एक इतवार पहले भड़केंगे करवा लें। इतवार घूस वाले और इतवार को नहीं करवाया था। करवाए कैसे? अबे कैसे खलील को बोल रहे हैं, वो ऐसे ही मान रहे हैं, क्या करें। अबे इतना माल पास करा दिया इन्होंने, क्या बात है यार। पूरे रमजान टाइम में आप लोगों ने भाई इन्होंने तो माल पास कराया भाई। कंपनी वालों को निंदा नीचे रखा हुआ है। मुमीन काम कर रहा है। मुमीन भाई उधार नहीं है काम, अगर अपने उससे तो नहीं है ना। हमको बोला था, हमने मना कर दिया भाई। वहाँ पे काम कर रहा है, उसको पूछो, अगर मुलाकात हो ना उसको बड़ा यार वो भाई ले गया ना उधर, बड़ा ठीक है ना यार, तेरे को पता नहीं। इसलिए तो बहुत परेशानी हो रही थी। अगर आ भी जाए फर्क नहीं पड़ने वाला यार। थोड़ी है, अगर इतनी बुरी नहीं है। ठीक है, ये नमक है, काली मिर्ची है, जीरा। अच्छा मिक्स किया हुआ है, नमक, काली मिर्ची और जीरा। क्या बात है साहब। और कैसे हो बेटा? क्यों नहीं भाई, आओ आओ, लाख रोज आओ भाई, क्यों नहीं आओ।
एक एक दो एक इसको दो। कल कल पहले बंदा आज दूसरा बंदा हमारी नहीं है नहीं यार अरे बोल तो बोला नहीं, उसने हमसे झूठा मना कर दिया। हमने बोला भाई हम मजाक कर रहे थे, क्या बात नहीं